हेलो फ्रेंड्स, मैं लेकर आया हूँ एक नई वीडियो। आज मैं बनाने वाला हूँ भरमा करेला। तो मेरे पास आधा किलो करेले हैं और मैं इन्हें जल्दी से छील लेता हूँ। तो हमें छिलकों को फेंकना नहीं है, ये हमारे काम आएंगे करेले के अंदर भरने के। और मैं इसको ये देखिए इसमें बीच में से कट लगा के ये आपको दिखाता हूँ। इसे हमें इस तरीके से कुछ निकाल लेना है इसके बीचेस वगैरह को, पर ये फेंकना नहीं है, ये हमारे अंदर बाद में भरने के काम आएगा। इसीलिए इसकी ये भरमा करेले की रेसिपी में ये काफ़ी ज़्यादा काम आता है। ये देखिए कुछ इस तरीके से कर लेना है, हमें सारे करेलों को इसी तरह से कर लेना है। तो ये देखिए हमने सारे करेलों के बीज निकाल लिए हैं कुछ इस तरीके से। ये देखिए अंदर से हमारा ये करेला है और आपको इस तरीके से बीज निकालने की, पूरा कट नहीं करना है, ये इस तरीके से निकालना है। ये देखिए क्योंकि इसमें हमारा बाद में मसाला भरा जाएगा, तो इस तरीके से आप रखिएगा अपने करेलों को। अब हम इसे 1 से 1.5 घंटा धूप में भी रख सकते हैं या नॉर्मल टेम्परेचर में, घर के टेम्परेचर में भी रख सकते हैं। इसे हम नमक लगा के 1 से 1.5 घंटा रख देंगे, फिर हम उसके बाद इसे कुकिंग में लाएंगे। तो 1 से 1.5 चम्मच मैं नमक डाल देता हूँ। थोड़ा सा मिला देंगे हाथों से। उसके बाद हमें इन्हें 1 से 1.5 घंटे के लिए रख देना है। करेले में नमक इसलिए डालते हैं कि इससे करेले में पानी छोड़ता है नमक से, और इसका जो कड़वापन होता है ना वो काफ़ी हद तक कम हो जाता है। तो हमारे करेलों को 1 से 2 घंटे हो गए, हमने नमक डाल के करेलों को रखा था। अब ये देखिए हम इसका पानी निचोड़ लेंगे। ये देखिए हमने इस तरीके से करेले का छिलके का सारा पानी निचोड़ लिया, जिससे इससे का कड़वापन भी कम हो जाएगा काफ़ी हद तक। ये देखिए करेलों को भी जो पानी है थोड़ा बहुत, इसे भी अच्छे से निचोड़ लेना है सारे करेलों को। देखिए तो हम लेंगे एक पैन और गैस को ऑन करके हम इस पैन को रखेंगे। इसमें हल्का सा पानी डालना। ये देखिए थोड़ा सा पानी डालना, ज़्यादा पानी नहीं डालना। तो हम इसमें अपने करेले सारे डाल देंगे, इससे हमारे करेले भाप लग जाएगा, थोड़ा फिर सॉफ्ट हो जाएंगे। ये देखिए सारे करेले डाल देने इसमें। पानी आपको ज़्यादा नहीं डालना, थोड़ा पानी डालना है बिल्कुल। इसे लो फ्लेम में करके इसे ढक के रख देना है 1 से 2 मिनट के लिए। तो हम प्याज के अंदर जो करेले के अंदर मसाला बनाएंगे उसकी रेसिपी मैं आपको बता देता हूँ। ये करेले हैं और ये सौंफ है, दरदरी पीसी हुई सौंफ है। इसमें मैंने 1-2 चम्मच, 1.5 चम्मच करीब धनिया डालना है और हल्दी पाउडर डालना है आधा चम्मच करीब, थोड़ी सी लाल चिली पाउडर और ये आधा चम्मच आमचूर पाउडर। हल्दी पाउडर थोड़ा और डाल देते हैं। तो चलिए हम प्याज को कट कर लेते हैं। ये देखिए इस तरीके से प्याज को कट करना है, मैं आपको काट के दिखा देता हूँ। तो आप सारे प्याज को इस तरीके से कट करना।
तो देखिए इस तरीके से हमने सारे प्याज़ों को कट कर लिया है। और ये देखिए हमारे करेले भी अच्छी तरह से भाप लग चुके हैं। अब हम इसमें भरने के लिए मसाला तैयार करते हैं जल्दी से, वीडियो ताकि मैं लंबी ना हो। चलिए हम करेले के अंदर भरने के लिए मसाला तैयार करते हैं। पैन रखा हमने, हल्का सा गर्म करना है इसे। तो हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा ऑयल, रिफाइंड ऑयल। आप चाहें तो कड़वा ऑयल तेल भी डाल सकते हैं। उसके बाद ऐड करेंगे इसमें जीरा, थोड़ा सा जीरा। हम इसमें ऐड करेंगे ऑनियन जो हमने कट करके रखा था। हम गैस की फ्लेम लो रखना है, ज़्यादा हाई नहीं रखनी। हमें प्याज को इस तरीके से चलाना है। ये देखिए 2 से 3 मिनट बाद हमारा प्याज कुछ इस तरीके से हो गया। और ज़्यादा नहीं पकाना प्याज को, नहीं तो प्याज जल जाएगा। तो हम इसमें ऐड करेंगे करेले के छिलके। ये देखिए हम ऐड करें, उसी टाइम इसमें सौंफ भी ऐड कर लेंगे। और ये धनिया पाउडर है, ये हल्दी और ये रेड चिली पाउडर और ये आमचूर पाउडर, ये सब भी ऐड कर लेंगे हम इसी टाइम। ऐसे हल्के से चलाना है ताकि मैं नीचे ना लगे, जले ना। ऐड करेंगे थोड़ा सा नमक इसमें, आधा चम्मच करीब नमक डाला। नमक आप अपने हिसाब से भी रख सकते हैं। अच्छे से चलाना है इसे ताकि इसमें नमक अच्छे से मिक्स हो जाए। अब इस तरीके से ट्राई करिएगा एक बार, करेले काफ़ी ज़्यादा टेस्टी बनेंगे। 1 से 2 मिनट हमें ढक के रख देना लो फ्लेम में। चलिए 1 से 2 मिनट हो गए, हम गैस खोल के देखते हैं। ये कितना अच्छा लग रहा है। और ये हमारा करेले के अंदर भरने के लिए मसाला रेडी हो गया है। ये हमारा करेले के अंदर भरने के लिए मसाला बहुत अच्छे से रेडी हो गया पक के। अब हमें इसे गैस की बंद कर देना है और इसे ठंडे होने के बाद ही भरना है। अगर आपको गर्म भरना है तो आप चम्मच से भर सकते हैं। तो चलिए हम करेले के अंदर मसाला भर लेते हैं। ये देखिए आप हाथ से भर सकते हैं, नहीं तो चम्मच से भी भर सकते हैं। आप इस तरीके से भरना है, दबा दबा के। तो मैं सारे करेलों को इसी तरह से भर लेता हूँ। कुछ इस तरीके से हमने सारे करेलों में मसाला भर लिया है। और ये जो मसाला बचा है हम ये बाद में करेले के साथ ही यूज़ करेंगे। तो चलिए अब हम कढ़ाई पर रखते हैं और करेले को फ्राई करते हैं। तो गैस की फ्लेम को ऑन करते हैं, इसमें डालते हैं रिफाइंड ऑयल।
और इसमें हम करेंगे करेले फ्राई। थोड़ा तेल को गर्म होने देना है। तो हमारा रिफाइंड ऑयल हो गया गर्म, हम इसमें छोड़ते हैं अपने करेले। हल्के हल्के छोड़ना है। तो गैस की फ्लेम को लो रखना है। इसे हल्के हाथों से चलाना है, ज़्यादा तेज़ नहीं चलाना, हल्के हाथों से इसे चला देना, जिससे ऑयल सारे करेलों में ऑयल एब्जॉर्ब हो जाएगा, जिससे हमारे करेले नीचे चिपकेंगे नहीं। उसके बाद हमें थोड़ी देर के लिए ढक के रख देना है। तो हमें बीच बीच में चला के देखना है हमारे करेले कितने हद तक, कितने परसेंट तक पके। देखिए हल्का हल्का चलाना है। आगे पीछे करते रहना है। थोड़ा सा हल्का सा टाइम लगेगा, लेकिन जो करेले नहीं खाते अगर इस तरीके से इसे खिलाएंगे तो काफ़ी ज़्यादा पसंद आएंगे। देखिए ढक के रख देना है, बीच बीच में चेक करते रहना है बस। तो चलिए हम चेक करते हैं अपने करेले को। ये देखिए काफ़ी हद तक पक चुके हैं। चला देना है। इसके लिए फिर से हमें ढक के रख देना, बस हमारे करेले बनने के लिए तैयार है। तो चलिए हम एक बार फिर से चेक करते हैं। ये देखिए कितना अच्छा कलर आ गया, हमारे करेले ऑलमोस्ट बनकर रेडी है। ये हमारा करेले का थोड़ा मसाला बच गया था, वो हम इसे इस समय ऐड कर देंगे। पहले ऐड नहीं करना, नहीं तो ये मसाला जल जाएगा। देखिए हल्का से चला देंगे। तो फिर से ढक के रख देना 1 से 2 मिनट के लिए, ये मसाला हमारा पक जाएगा। उसके बाद हमारे करेले बन के रेडी हो जाएंगे। तो ये देखिए हमारे करेले बन के रेडी है। ये देखिए हमारे करेले बन के रेडी हो चुके हैं। हम गैस की बंद कर देते हैं। आप करेले को 2 से 3 दिन रख के भी आराम से खा सकते हैं, ये जल्दी ख़राब भी नहीं होते। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा।